आज मैं आप सभी के साथ शेयर करने जा रही हूँ एक ऐसे काढ़ा बनाने का तरीका जिससे आपकी सर्दी भी चली जाएगी और आपको ये कोल्ड कफ खांसी जो है बढ़ती ठंड में हो रही है इससे भी आराम मिलेगा। ये बच्चे बड़े कोई भी ले सकते हैं। तो सबसे पहले आपको पानी को बॉईल करना है। जिस भी क्वांटिटी का आपको काढ़ा बनाना है, जितने भी ग्लासेस बनाने हैं उससे डबल आपको पानी लेना है। उसमें आपको 4 काली मिर्च डालनी है, 4 लौंग, एक छोटी इलायची, एक दालचीनी की स्टिक, चुटकी भर हल्दी, एक छोटा सा अदरक का टुकड़ा क्रश करके डालना है, 1 चम्मच गुड़। इनको 5 से 6 मिनट के लिए कुक करना है, फिर छान के आप इसको ले सकते हैं। स्पेशली आप इसको रात को सोते समय लेंगे तो ज़्यादा आराम मिलेगा।